हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं देसी नुस्खा फॉर कोल्ड एंड कफ इन न्यूबॉर्न। सबसे पहले एक तवे पर अजवाइन और लहसुन को भून लीजिए। ये एक कॉटन के कपड़े के ऊपर ये मिक्सचर को रखिए और रबड़ की हेल्प से बांध दीजिए। ये इसे बच्चे को सुंघाइए या फिर उसके पास रख दीजिए। दूसरे मेथड में एक तेल का पैन लीजिए, उसके अंदर लहसुन और अजवाइन को अच्छी तरीके से भून लीजिए। उसके बाद आप इस तेल को प्रिजर्व करके लंबे समय तक रख सकते हैं। इस तेल से बच्चे के हाथों और पैरों के नाखून पर अच्छे से मसाज कीजिए, जैसा कि वीडियो में दिखाया गया है। थर्ड मेथड में आपको जायफल लेना है, जायफल का पेस्ट बनाना है और इस पेस्ट को बच्चे के माथे पर अप्लाई कीजिए। फोर्थ मेथड है, फोर्थ मेथड में आपको कोई भी कॉटन लेनी है। कॉटन को प्रेस या तवे की हेल्प से गर्म कर लीजिए और बच्चे के चेस्ट एरिया में लगा कर रखिए। फोर्थ है सलाइन ड्रॉप्स। ये डॉक्टर रिकमेंड